नमस्कार दोस्तों, आपके लिए यह औषधि लेकर आया हूँ। ये औषधि अस्थमा के रोगियों के लिए है, श्वास रोग के लिए है, पुरानी खांसी, जवर, बुखार, बार बार होने वाले बुखार में, पुराने अस्थमा में, श्वास रोग में, पुरानी खांसी में इस औषधि का प्रयोग करने से श्वास रोग की, अस्थमा की समस्या जड़ से समाप्त हो जाती है। दोस्तों, इन औषधियों में कंटकारी कवात बनाना है। दोस्तों, आपको कंटकारी अडूसा, छोटी पीपल, सौंठ, धाय के फूल, पोस्त के डोडे और बबूल की छाल, इन सभी औषधियों को आपको 3-3 ग्राम लेनी है। इसमें मात्रा में लिखी हुई है, 3-3 ग्राम लेनी है और इन्हें कुचल ले और 3 पाव पानी में काढ़ा बनाएं। जब 1.5 छटांक रह जाए, पानी आधा रह जाने पर इसे मल ले और छान ले और शीतल होने पर गुनगुना सा 3 से 4 मासे शहद मिलाकर सवेरे शाम पिए। इसके पीने से आपको श्वास रोग, जिसे अस्थमा बोलते हैं, खांसी, जवर का अवश्य ही नाश हो जाता है। नाश का मतलब यह बीमारी, अस्थमा, श्वास रोग की बीमारी जड़ से समाप्त हो जाती है। लगातार कई दिनों तक पीना चाहिए। इस औषधि को आपको कई दिनों तक पीना चाहिए। यह औषधि आपको इकट्ठी लाकर रख लेनी चाहिए। इसमें कंटकारी, अडूसा, छोटी पीपल, सौंठ, धाय के फूल, पोस्त के डोडे और बबूल की छाल, यह औषधि आप 100 ग्राम लाकर रख लीजिए अपने घर और सभी औषधियों को एक जगह मिलाकर इसमें से आपको 3 ग्राम औषधि लेकर 3 गिलास पानी में पकानी है। यह काढ़ा पकते पकते आधा रह जाने पर इस औषधि को आपको सुबह शाम हल्का गुनगुना पीना है। दोस्तों, इस औषधि के प्रयोग से पुराना अस्थमा, श्वास रोग, बार बार होने वाली खांसी, बुखार, जवर बुखार कोई बोलते हैं दोस्तों, ये सभी समस्याओं में इस औषधि का प्रयोग करने से आपके अस्थमा, पुराना अस्थमा जो श्वास रोग होता है, पुरानी खांसी होती है, इस औषधि के प्रयोग से दोस्तों बिल्कुल आपका अस्थमा, श्वास का फूलना बार बार जड़ से समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें।